Hello students, in the previous lecture we discussed first and second stanza of the choric song. Now we will read stanza third of choric song. It begins as Lu is look. In the middle of the wood the folded leaf is swooped from out the bud with wings upon the branch, and there grows green and broad and takes no care. With the opening of this new stanza, the sailors bring our focus to natural things. Before, they were talking about how tiring it is to be a human. Now they imagine how relaxing it would be to be a plant. Second stanza में हमने पढ़ा था कि mariners जो है वो describe करते हैं कि human beings की life जो है वो कितनी tiring है, कितनी troublesome है, जो कि सबसे supreme creature है. Now they describe the natural things which are very relaxed in their lifespan. They start out by imagining a new leaf unfurling out of a bud. But this leaf itself doesn't do any work. This leaf is wooed by air. तो यहाँ mariners जो है वो describe कर रहे हैं एक leaf की life को. Leaf जो है उसको अपने लाइफ टाइम में, अपनी लाइफ की बिगिनिंग में कोई काम नहीं करना पड़ता. जो विंड है, जो एयर है, उसके द्वारा इसकी जो लीफ है उसको ओपन किया जाता है. द लीफ इज़ वूड आउट ऑफ इट्स बर्ड बाय द विंड एंड व्हेन इट्स आउट इट ग्रोज बिग एंड ग्रीन एंड स्ट्रॉन्ग. मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इट डजंट हैव एनी वरीज, इट टेक्स नो केयर. इसको किसी प्रकार की चिंता नहीं है. द सिंगिंग सेलर्स आर obsessed with how much more relaxed everything else in the world is. Sun steeped at noon and in the moon, nightly dew fed and turning yellow falls and floats adown the air. These three little lines tell the rest of the story of the life of a leaf. It drinks up the sunshine and the dew, then when it finally turns yellow and dies and it floats down gently to the ground. इन लाइंस में लीफ की जो लाइफ है उसकी स्टोरी को बताया गया है कि कैसे अपने लाइफ टाइम में उसको सन के द्वारा और मून के द्वारा फीड किया जाता है. एंड एट द एंड ऑफ इट्स लाइफ इट टर्न्स येलो, येलो कलर में टर्न हो जाती है, उसके बाद गिर जाती है एंड फ्लोट्स अडाउन द एयर. और हवा के द्वारा इसको फ्लोट किया जाता है, इसने खुद ने कोई भी पेन नहीं लिया. देर इज़ एलिटेशन ऑल्सो इन द वर्ड सन स्टीप्ड and falls and floats, as well as there is internal rhyme in the line number 74, the words noon and moon. Now mariners begins second natural thing. They sing, lo, sweetened with the summer light, the full juiced apple waxing over mellow drops in a silent autumn night. Now the sailors tell the same story with another plant. This time it is an apple that gets big and fat in the summer and then falls down in the autumn when it gets too ripe. पहले उन्होंने लीफ की लाइफ के बारे में बताया, अब जो मैरिनर्स हैं वो एक एप्पल की बात कर रहे हैं कि कैसे समर सीजन में एप्पल जो है वो बिग होता है, वैक्सिंग ओवर मिलो यानी पक जाता है, राइप हो जाता है, और उसके बाद साइलेंट ऑटम नाइट और ऑटम की एक रात में बिल्कुल धीरे से गिर जाता है. द सेलर्स आर फैंटेसाइजिंग अबाउट स्लीपिंग ऑफ टू एन एटर्नल स्लीप. इन ए वे दिस पोएम इज़ अ ड्रीम अबाउट डेथ विदाउट फियर ऑल इट्स अलॉटेड लेंथ ऑफ डेज. द फ्लावर राइपन इन इट्स प्लेस, राइपन्स एंड फेड्स एंड फॉल्स एंड हैथ नो टॉयल, फास्ट रूटेड इन फ्रूटफुल सोयल. These sailors complain that they have to move all over the place. They are travelers by profession and they have to roam and row all over the ocean. A flower on the other hand spends all its time in its place. Now that they have had some lotus to eat, they also want to do the same thing, just ripen in one spoon. Mariners जो है अब flower के बारे में बात कर रहे हैं कि फ्लावर जो है वो अपनी ही जगह पर रहता है, अपना पूरा लाइफ टाइम वो उसी जगह पर स्पेंड करता है,
और ये मैरिनर्स हैं, सेलर्स हैं, तो इन्होंने अपने लाइफ टाइम में बहुत ज़्यादा वॉइस जो है उनको फेस किए, बट नाउ दे ऑल्सो वॉन्ट टू स्टे एट द सेम प्लेस एट द लोटस आइलैंड. राइपन्स एंड फीड्स एंड फॉल्स एंड हैथ नो डॉय. ये फ्लावर के बारे में कह रहे हैं कि ट्राइपन्स अपनी जगह पर खिलता है एंड फेड्स मुरझा जाता है एंड फॉल्स और उसके बाद गिर जाता है एंड हैथ नो टॉयल. देर आर टू रियली इम्पॉर्टेंट थिंग्स अबाउट द फ्लावर. फर्स्ट थिंग दैट इट इज़ फास्ट रूटेड एंड सेकेंड इट डजेंट हैव टू वर्क एट ऑल. फ्लावर के बारे में दो बातें यहाँ इन्होंने इम्पॉर्टेंट कही है कि फ्लावर जो है वो अपनी ही जगह पर फास्ट रूटेड इन द फ्रूटफुल सॉयल और सेकेंडली इट डजेंट हैव टू वर्क और इसके इसे कोई भी काम नहीं करना पड़ता. सो वी हैव सीन इन स्टेंजा थर्ड मैरिनर्स हैव डिस्क्राइब्ड अबाउट नेचुरल थिंग्स अबाउट लीव अबाउट एन एप्पल अबाउट फ्लावर्स दैट दीज थिंग्स डोंट डू एनी वर्क ड्यूरिंग देयर लाइफ टाइम. इन द सेम वे दे हैव गिवन दीज एग्जाम्पल्स. वाई उन्होंने एग्जाम्पल्स इसलिए दिए हैं क्योंकि वो अपने आर्ग्यूमेंट को प्रूव करना चाहते हैं कि जब दूसरी कोई चीज़ें प्रकृति की काम नहीं कर रही हैं तो हम काम क्यों करें. नाउ स्टेंजा फोर. हेटफुल इज द डार्क ब्लू स्काई वॉल्टेड ओवर द डार्क ब्लू सी. दीज मैरिनर्स डोंट वॉन्ट टू गो बैक आउट ऑन द ओशन. दे जस्ट वॉन्ट टू हैंग आउट इन देयर मैजिकल न्यू होम लोटस आइलैंड एंड दे वॉन्ट टू ईट लोटस फ्रूट. So they sing about how much they hate the dark blue sky which arches over the dark blue sea. Mariners जो है उनको dark blue sky hateful लग रहा है. कौन सा sky hateful लग रहा है? That is covered the dark blue sea, जो कि dark blue sea के यानी समुद्र के ऊपर है. उसके hateful लगने का reason ये है कि they are sailors but now they don't want to go for sailing. अब वो बाहर नहीं जाना चाहते, समुद्र में नहीं जाना चाहते, इसीलिए वो कह रहे हैं कि वो स्काई जिसने कि ब्लू सी को कवर किया हुआ है दैट इज़ हेटफुल टू देम. डेथ इज द एंड ऑफ लाइफ आ वाई शुड लाइफ ऑल लेबल. सेलर्स आस्क ए क्वेश्चन हियर इफ वी आर ऑल गोइंग टू डाई व्हाट इज द पॉइंट ऑफ वर्किंग. सेलर्स ने यहाँ एक प्रश्न पूछा है कि जब इस जीवन का अंत मृत्यु के साथ ही होना है तो क्यों पूरी जीवन भर हम काम करें. Let us alone, time driveth onward fast, and in a little while our lips are dumb. Let us alone, what is it that will last? Finally, all these mariners want is to be left alone. सब क्या चाह रहे हैं कि उन्हें अकेला छोड़ दिया जाए. They say, time driveth onward fast. Time is moving fast. समय बहुत जल्दी से आगे बढ़ रहा है. They know they are going to die. एंड इन ए लिटिल वाइल यानी थोड़े ही समय में और लिप्स आर डम हमारे लिप्स जो है वो डम हो जाएंगे शांत हो जाएंगे. दे वॉन्ट्स टू से दैट दे विल डाई. सो वाई नॉट जस्ट रेस्ट एंड डू एनी थिंग डू नथिंग. तो इसलिए वो कह रहे हैं कि क्यों ना आराम किया जाए और कोई भी काम ना किया जाए. नथिंग इज़ फॉर एवर एनी वे सो वाई वरी अबाउट इट. वट इज़ दैट विल लास्ट यानी कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमेशा रहेगी. तो ऐसा कुछ नहीं है जो हमेशा रहेगा. सो वाई वरी अबाउट इट तो इसके बारे में चिंता क्यों करें. ऑल थिंग्स आर टेकन फ्रॉम अस एंड बिकम पोर्शन एंड पार्सल्स ऑफ द ड्रीटफुल पास्ट. नाउ दिस जस्ट साउंड दैट मैरिनर्स आर इन डिप्रेशन. मैरिनर्स का जो डिप्रेशन है वो यहाँ दिखाई दे रहा है. दे थिंक दैट ऑल थिंग्स आर टेकन फ्रॉम अस. वो सोच रहे हैं अपने होमलैंड के बारे में अपने पास्ट के बारे में यानी जो भी चीज़ें उनको बिलोंग करती थी उनसे संबंधित थी वो सारी चीज़ें क्या बन चुकी है. दे आर द पार्ट एंड पार्सल ऑफ द ड्रीटफुल पास्ट. वो पास्ट का हिस्सा बन गई है यानी प्रेजेंट में उनका उन चीज़ों पर कोई अधिकार नहीं है. दे वॉन्ट्स टू से दिस थिंग. नाउ देर इज एलिट्रेशन इन द वर्ड्स पोर्शन एंड पार्सल्स. Let us alone, what pleasure can we have to war with evil? Is there any peace in ever climbing up the climbing wave? These are sailors as well as these are warriors. ये mariners जो हैं ये sailors तो हैं ही हैं, इसके अलावा ये warriors भी हैं जिन्होंने Trojan War में participate किया, Trojan War में युद्ध किया.
इसीलिए ये कह रहे हैं लेट अस अलोन कि अब हमें अकेला छोड़ दो. व्हाट प्लेजर कैन वी हैव टू वॉर विद ईविल, यानी बुराई के साथ युद्ध करने से क्या आनंद मिलेगा. हियर देयर रेफर्स टू ट्रोजन वॉर. इज देयर एनी पीस इन एवर क्लाइंबिंग अप द क्लाइंबिंग व्यू. तो क्या क्लाइंबिंग व्यू यानी ऊपर उठती हुई लहरों पर चढ़ने में क्या हमें कोई शांति मिलेगी. लाइफ जस्ट सीम्स लाइक एन एंडलेस फाइट टू दीज सेलर्स. इट्स नो फन टू फाइट ईविल. उन्हें लगता है कि बुराई के साथ युद्ध करने का कोई फायदा नहीं है. इट्स नॉट रिलैक्सिंग टू क्लाइंब अप वेव्स फॉर एवर. और हमेशा लहरों पर चढ़ते रहने का भी कोई फायदा नहीं है, जैसा कि उन्होंने पहले सेलर्स के फॉर्म में किया. दे जस्ट वॉन्ट टू बी लेफ्ट एलोन. अब वो क्या चाह रहे हैं कि उन्हें केवल अकेला छोड़ दिया जाए. देर आर रेटोरिकल क्वेश्चन एंड दिस इज जस्ट अनदर वे ऑफ लेटिंग अस नो दैट दे आर सिक ऑफ हैविंग टू डू एनीथिंग एक्टिव. और ये रेटोरिकल क्वेश्चन जो यहाँ यूज़ किए गए हैं मैरिनर्स के द्वारा, ये हमें बता रहे हैं कि वो मैरिनर्स जो हैं वो अब कोई भी एक्टिविटी नहीं करना चाह रहे, वो केवल रिलैक्स रहना चाहते हैं. ऑल थिंग्स हैव रेस्ट एंड राइपन टूवर्ड द ग्रीव इन साइलेंस राइपन फॉल एंड सीज. सेलर्स आर्ग्यू दैट ऑल थिंग्स हैव रेस्ट एंड गेट ओल्ड एंड फाइनली डाई विदाउट डूइंग एनीथिंग. सेलर्स ने आर्ग्यूमेंट किया यहाँ पर कि सारी चीज़ें आराम कर रही हैं एंड दे आर गेटिंग ओल्ड. राइपन मीन्स गेटिंग ओल्ड टूवर्ड द ग्रेव. और उसके बाद फाइनली वो ग्रेव में कब्र में चली जाती है अपनी मृत्यु के साथ. दीज सेलर्स ऑल्सो लाइक प्लांट्स वॉन्ट टू रेस्ट एंड गेट राइपन गेट ओल्ड. और जिस तरह से दूसरी चीज़ें प्लांट्स जो हैं लीफ, जैसे कि इन्होंने एग्जाम्पल दिया पहले एप्पल का, लीफ का, फ्लावर का, तो जिस तरह से वो सारी चीज़ें जो है वो रेस्ट कर रही हैं एंड दे आर राइपन, और वो अपनी लाइफ को कंप्लीट करके उनकी डेथ हो जाती है. इन द सेम वे दे ऑल्सो वॉन्ट टू स्टे एट लोटोस आइलैंड इन ए पीसफुल कंडीशन. जैसे गिव अस लॉन्ग रेस्ट और डेथ, डार्क डेथ और ड्रीमफुल पीस. दिस लाइन एट द एंड ऑफ द स्टेंजा टेक्स अस स्ट्रेट टू द डिस्टर्बिंग कंक्लूजन. इस स्टेंजा का जो कंक्लूजन है वो यहाँ दिखाया गया है. दीज सेलर्स डोंट रियली केयर इफ दे रेस्ट दे स्लीप और डाई. इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि आराम करना है, सोना है या डेथ की ओर प्रोसीड करना है. इन एनी ऑफ दो स्टेट्स दे वुड एटलीस्ट बी एट पीस. वो कह रहे हैं गिव अस लॉन्ग रेस्ट, चाहे हमें रेस्ट दे दो या फिर डेथ दे दो, कोई फर्क नहीं है दोनों चीज़ों में इनके लिए. दे जस्ट वॉन्ट पीस. वो केवल ड्रीमफुल ईज यानी एक आराम चाहते हैं. दैट्स ऑल दे वॉन्ट. देर इज एलिटेशन ऑल्सो इन द वर्ड्स डेथ, डार्क डेथ. हियर डी साउंड इज रिपीटेड. सो वी हैव सीन इन स्टेंजा 4 मैरिनर्स हैव डिस्क्राइब्ड दैट दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन डूइंग एनी एक्टिविटी विच दे हैव डन इन देयर पास्ट. नाउ दे जस्ट वॉन्ट टू